प्यारे बच्चों, मैं बलतेज सिंह साइंस मास्टर तुहाडे सामने अज जो टॉपिक लैके हाजिर होया हाँ उस टॉपिक का नाम है हाइड्रोकार्बन का नामकरण। क्योंकि हाइड्रोकार्बन की गिनती बहुत ज़्यादा होंदी है, ये सानू तीन लड़िया के प्राप्त होंदे हैं, जिन्हां चों पहली लड़ी है एलकेन, पहली लड़ी एलकेन यह उन्ना हाइड्रोकार्बन की लड़ी है जिस विच कार्बन अते कार्बन के परमाणुओं के विचाले हमेशा अकैरा सह संजोजी बंधन होता है। दूसरी लड़ी है एल्कीन, ये यौगिकां दी ओह लड़ी हुंदी है जिन्हां दे विच कि घट्टो घट्ट एक वारी तां कार्बन अते कार्बन दे दरम्यान दूरा सहसंजोजी बंधन आउंदा है। उस तों बाद तीसरी लड़ी आउंदी है एल्काइन, ये यौगिकां दी ओह लड़ी हुंदी है जिस विच कार्बन अते कार्बन दे दरम्यान घट्टो घट्ट एक वारी तां तीरा सहसंजोजी बंधन आउंदा है। हुण गल आउंदी है कि जदों साडे सामने कोई यौगिक दा सूत्र लिखिया होवे तां असी उस दी पहचान किवें कर सकदे हां कि की ये एल्केन है, एल्कीन है, एल्काइन है। पहचान दी ये मुश्किल सानू उदों आउंदी है जदों यौगिक दा साडे कोले आणवी सूत्र लिखिया होवे, जिवें कि मैं इत्थे कुछ सूत्र लिखदा हाँ। मैं वो यौगिक चुने हन जिन्हां विच कार्बन दे तीन तीन परमाणु मौजूद हैं। हुण इन्हां विच्चों केड़ा एल्केन है, केड़ी एल्कीन है ते केड़ा एल्काइन है, इसरी पहचान असीं किवें करांगे। इसरी पहचान करन दे लई साडे कोले कुछ सूत्र हन जिन्हां सूत्रां दे आधार ते असीं इन्हां चों पता कर सकदे हां। हुण देखो तुसीं उन्हां सूत्रां नूं असीं देखिए, उन्हां सूत्रां दे अनुसार हरेक दे विच CN H2N CN H2N CN H2N ਤਾਂ ਆਵੇਗਾ ਹੀ ਆਵੇਗਾ। ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਸੂਤਰਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਹ ਜੋ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਅਣਵੀ ਸੂਤਰ ਨੇ ਇਹ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਫਿੱਟ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਆਹੀ ਸੂਤਰ ਫਿੱਟ ਆਉਂਦਾ। ਪਰੰਤੂ ਜੇ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਆਹ ਜੋ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੋ ਜੋੜ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਦੋ ਨਹੀਂ ਜੋੜੇ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਦੋ ਘਟਾ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹਾਈਡਰੋਕਾਰਬਨਾਂ ਦੇ ਅਣਵੀ ਸੂਤਰ ਇਸ ਫਾਰਮੂਲੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਲਿਖੇ ਜਾਣਗੇ CN H2N ਪਲੱਸ 2 ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਐਲਕੇਨ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਣਵੀ ਸੂਤਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਿਖੇ ਜਾਣ ਉਹ ਐਲਕੀਨ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੂਤਰ ਇਸ ਫਾਰਮੂਲੇ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਲਿਖੇ ਜਾਣ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਐਲਕਾਈਨ
ਆਖਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਜੋ ਯੋਗਿਕ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਾਂ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਉਸ ਦੀ ਇਹ ਪਹਿਚਾਣ ਕਰਨੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਐਲਕੇਨ ਹੈ, ਐਲਕੀਨ ਹੈ ਜਾਂ ਐਲਕਾਈਨ ਹੈ। ਸੋ ਉਹ ਪਹਿਚਾਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਫਾਰਮੂਲਿਆਂ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਉਦਾਹਰਣ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇੱਕ ਯੋਗਿਕ ਲਵਾਂਗੇ ਜਿਸ ਦਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨਾਂ ਰੱਖਾਂਗੇ, ਪਰੰਤੂ ਉਹ ਉਦਾਹਰਣ ਲੈਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਚਾਹੇ ਐਲਕੇਨ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਐਲਕੀਨ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਐਲਕਾਈਨ ਹੋਵੇ, ਕੁਝ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਯੋਗਕਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣਗੇ। ਅਗਰ ਯੋਗਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਕਾਰਬਨ ਪਰਮਾਣੂ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇੱਕ ਲਿਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਉਸ ਯੋਗਿਕ ਦਾ ਨਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੀਥ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਵੇਗਾ। ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਯੋਗਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਕਾਰਬਨ ਦੇ ਪਰਮਾਣੂ ਹੋਣਗੇ C2 ਉਸਦਾ ਨਾਮ ਈਥ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਵੇਗਾ। ਜਿੱਥੇ ਤਿੰਨ ਹੋਣਗੇ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੋਪ, ਜਿੱਥੇ ਚਾਰ ਹੋਣਗੇ ਉੱਥੇ ਬਿਊਟ, ਪੰਜ ਤੇ ਪੈਂਟ, ਛੇ ਤੇ ਹੈਕਸ, ਸੱਤ ਦੇ ਹੈਟ, ਅੱਠ ਤੇ ਓਕਟ, ਦਸਵੀਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਅੱਠ ਕਾਰਬਨ ਪਰਮਾਣੂਆਂ ਤੱਕ ਹੀ ਸਿੱਖ ਲੈਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ। ਚਾਹੇ ਐਲਕੇਨ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਐਲਕੀਨ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਐਲਕਾਈਨ ਹੋਣ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਯੋਗਿਕਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਾਰਬਨ ਪਰਮਾਣੂਆਂ ਦੀ ਸੰਖਿਆ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਊਗੀ। ਸੋ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯਾਦ ਕਰ ਲਿਆ ਜਾਵੇ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਯੋਗਿਕ ਲਿਖਦਾ ਹਾਂ, ਇਹ ਉਸ ਯੋਗਿਕ ਦਾ ਬਣਤਰੀ ਸੂਤਰ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਸੇ ਯੋਗਿਕ ਦਾ ਆਪਾਂ ਅਣਵੀ ਸੂਤਰ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਕੀ ਹੈ C3H8। ਹੁਣ ਇਸ ਯੋਗਿਕ ਦੇ ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ ਬਣਤਰੀ ਸੂਤਰ ਨੂੰ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਬਣਤਰੀ ਸੂਤਰ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਰੇਕ ਕਾਰਬਨ ਅਤੇ ਕਾਰਬਨ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਇਕਹਿਰਾ ਸਹਿ ਸੰਯੋਜੀ ਬੰਧਨ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਐਲਕੇਨ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਪਰੰਤੂ ਆ ਸੂਤਰ ਤੋਂ, ਅਣਵੇਂ ਸੂਤਰ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਕਿਸ ਸਮਜਾਤੀ ਲੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਕਿ ਐਲਕੇਨ ਹੈ ਜਾਂ ਐਲਕੀਨ ਹੈ ਜਾਂ ਐਲਕਾਈਨ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਐਲਕੇਨ ਸੂਤਰ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਕੀ ਇਹ ਐਲਕੇਨ ਹੈ ਜਾਂ ਐਲਕੀਨ ਹੈ ਜਾਂ ਐਲਕਾਈਨ ਹੈ। ਐਲਕੇਨ ਦੇ ਲਈ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸੂਤਰ ਹੈ CnH2n+2। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਐਨ ਦੇਖੀਏ ਕਿੰਨਾ, ਤਿੰਨ, ਐਚ
एच दो गुणा तीन जमा दो, सी थ्री एच छे जमा दो साढ़े को बन गया सी थ्री एच एट। हूँ ये साढ़े इस सूत्र न बिल्कुल मेल खाता है, जिस तो सानू ये पता लग जाता है कि दिता गया यौगिक एलकेन समझाती लड़ी नाल संबंध रखता है। हुण इन्हां दा नौ किवें लैणा है, जिवें कि मैं पहला ही दस चुके हाँ कि नौ की शुरुआत कार्बन परमाणुओं की संख्या के हिसाब नाल हुंदी है। हुण कार्बन दे इत्थे एक दो तीन परमाणु हैं, इधर भी सी थ्री लिखा हुआ है जिसका मतलब है कि कार्बन दे तीन परमाणु हैं। जिथे कितने कार्बन दे तीन परमाणु होन ता उसका नाम शुरू हुंदा है प्रोप नाल, क्योंकि ये एलकेन है इस करके इसका नाम बनया प्रोपेन। सो एलकेन समझाती लड़ी वाले यौगिकों का नाम आप इस तरह रख सकते हैं। हुण मैं होर उदाहरण लवांगा, मैं यह दो सूत्र लिखे हैं, एक बनतरी सूत्र है अते एक अणवी सूत्र है। बनतरी सूत्र तो सानू बिल्कुल साफ दिखाई देता है कि इस यौगिक विच चार कारण हैं, परंतु एक स्थान ते कार्बन अते कार्बन दे विचकार दूरा सहसंयोजी बंधन बनिया होया है, अते ओ दूरा सहसंयोजी बंधन सानू ये स्पष्ट कर दिंदा है कि ये जो यौगिक है ये एलकीन समझाती दे नाल संबंध रखता है। परंतु अणवी सूत्र तो सानू छेती छेती इस चीज़ का पता नहीं लगना, सो इस दे लई आपां इत्थे सूत्र लावांगे। तो की है कि पहला आपां एलकेन वाला सूत्र ला के देखांगे, एलकेन समझाती लड़ी वाला सूत्र ला के देखांगे, देखते हैं कि नतीजा मिलता है। एन है चार, एच दो गुणा चार जमा दो, सी फोर एच एट प्लस टू, सी फोर एच टेन। परंतु साढ़े को सी फोर एच एट है, इतने साढ़े को आ रहा सी फोर एच टेन। इसका मतलब यह होया कि आ जो यौगिक सी फोर एच एट है वह एलकेन समझाती लड़ी के नाल संबंध नहीं रखता। हुण आपां कोशिश करते हैं एलकीन समझाती लड़ी वाला फार्मूला लगाउंगे। वो फार्मूला की है सी एन एच टू एन। हुण इस सूत्र के हिसाब न आप इसका पता करने की कोशिश करते हैं कि यह किस समझाती लड़ी का संबंध रखता है। सी फोर एच टू इंटू फोर यानी कि सी फोर एच एट। इस तो स्पष्ट हो जाता है कि यह जो हाइड्रोकार्बनिक यौगिक आप लिखा है ये हाइड्रोकार्बनिक यौगिक एलकीन लड़ी दे नाल संबंध रखता है। सो हुण आपां इसका नाम रखांगे। देखिए तो साढ़े कोले कार्बन दे चार परमाणु हैं, इन्हां चार परमाणुओं के कारण इसका नाम ब्यूट नाल शुरू होगा।
ब्यूट। पर क्योंकि यह एल्कीन है इसलिए इत्थे असी ब्यूटीन पा देवांगे। इस तरह असी एल्कीन समजाती लड़ी दे यौगिकां दे नाम लिख सकते हैं। हुण आपां तीसरी समझाती लड़ी लैने हां, एल्काइन। इस समझाती लड़ी दे विच मैं एक यौगिक बनाउंदा हां या इसनों आपां आणविक सूत्र के मुताबिक लिख लीए तो यह C2H2 लिखा जाएगा। बणतरी सूत्र तो एक गल बिल्कुल स्पष्ट हो रही है कि साडे कोल दो कार्बन परमाणु हैं और दोनों कार्बन परमाणुओं के विचाले तीरा सहसंयोजी बंधन बनया होया है। इसों सानू साफ पता लगता है कि यह जो यौगिक है यह एल्काइन समजाती लड़ी नाल संबंध रखता है। परंतु जो असी आणविक सूत्रां ते आउंदे हाँ तो उदों सानू इहनू पहचानण विच मुश्किल खड़ी हो जाती है। तो उस नू पहचान करन दा सब तो वधिया तरीका है फार्मूले की सहायता लेना। तो सब तो पहला आपां एल्केन समजाती लड़ी वाला फार्मूला लगावांगे, CnH2n+2। इस दे विच सानू पता कि एन की कीमत 2 है तो यह बनिया 2×2 = 2 C2H4+2 यानी कि C2H6। परंतु जो आणविक सूत्र साडे कोल दिता होया है यह सूत्र उस नाल मेल नहीं खाता, जिस तो सानू यह पता लगता है कि यह यौगिक एल्केन नहीं है। हुण आपां एल्कीन समझाती लड़ी वाला फार्मूला ला के देखांगे। वह फार्मूला है CnH2n। इस दे विच आपां एन की कीमत 2 भरी तो इत्थे 2×2 साडे कोल आ गया C2H2। परंतु देखा जाए कि जो सूत्र सानू प्राप्त आया होया है यह साढ़े दिते गए आणविक सूत्र दे नाल मेल नहीं खाता। इसका मतलब यह होया कि यह आणविक सूत्र एल्कीन समझाती लड़ी नाल भी संबंध नहीं रखता। हुण असी तीसरी समझाती लड़ी एल्काइन वाला फार्मूला लगा के देखांगे। वो की है CnH2n-2, मतलब C2H2×2-2 C2H4-2 C2H2। हाँ, ये जो सानू सूत्र प्राप्त होया है यह साढ़े दिते गए आणविक सूत्र दे नाल मेल खाता है। इस तो यह पता लगता है कि जो आणविक सूत्र सानू दिता गया है वह आणविक सूत्र एल्काइन समजाती लड़ी दे नाल संबंध रखता है। हुण असीं देखिए कि साढ़े कोले किन्ने कार्बन के परमाणु हैं। साढ़े कोले 2 कार्बन के परमाणु हैं, इत्थे भी देखिए तो इत्थे भी देखिए। तो जिहदे विच 2 कार्बन के परमाणु होंदे हन उसका नाम हमेशा ईथ नाल शुरू होंदा है, क्योंकि यह एल्काइन जाति नाल संबंध रखता है इसलिए इस नूं इथाइन लिखा जाएगा। असीं इस तरह वख वख हाइड्रोकार्बनां दे यौगिकां दे नाम लिख सकते हाँ। हुण मन लो कि सानू पेपर दे विच जां किसी टेस्ट दे विच ये पूछा जा सकता है
पेंटेन का बढ़तरी सूत्र लिखो। हुण साढ़े कोले यौगिक का नौ दिता होया, सूत्र नहीं दिता होया। बिल्कुल इतों एक गल क्लीयर होंगी कि नौ है जिहड़ा वह पेंट नाल शुरू हो रहा है। पेंट तो सानू पता लगता है कि इस यौगिक दे विच पंज कार्बन परमाणु हैं, तो वह पहला लिख लेने हैं। पेंटेन, पेंटेन शब्द तो एक गल बिल्कुल स्पष्ट हो जाती है कि यह यौगिक एलकेन समझाती नाल संबंध रखता है। इस करके इस दे हरेक कार्बन परमाणुओं के विचाले अकहरा सहसंयोजी बंधन होगा। हुण कार्बन क्योंकि चार सहसंयोजी बंधन बनाती है, आप हरेक कार्बन के चार चार सहसंयोजी बंधन पूरे कर देवे। तो इतने तीन हाइड्रोजन इतने लग गया क्योंकि आ कार्बन ने एक सहसंयोजी बंधन आ बनाया है, एक सहसंयोजी बंधन आ बनाया है, इसलिए तीसरा ते चौथा तो आ कार्बन। हाँ जी, इस तरह असी पेंटेन का बनतरी सूत्र लिख सकते हाँ। परंतु जे सानू इसका अणवी सूत्र लिखना पवे तो उहदे लई असी किवें करांगे? बड़ा सीधा जिहा तरीका है कि सानू नौ तो ही पता लगता है कि यह यौगिक एलकेन समजाती लड़ी नाल संबंध रखता है। सो असी इहदा अणवी सूत्र लिखण दे लई एलकेन समजाती लड़ी वाला फार्मूला वरतांगे, मतलब CnH2n+2 यह सूत्र वरतांगे। हुण किन्नियां कार्बन हैं वह सानू पता लगता है पेंट तो, मतलब कि इस यौगिक दे विच पंज कार्बन के परमाणु हैं, तो इत्थे असी एन की जगह से पंज लिख देवांगे। तो साढ़े कोल यह आ गया C5H2×5+2 या C5H10+2 या C5H12। इस सानू पेंटेन का अणवी सूत्र प्राप्त हो गया। असी अगर किसी हाइड्रोकार्बन का नौ दिता है तो उस नौ तो असी बनतरी सूत्र भी बना सकते हाँ, अणवी सूत्र भी बना सकते हाँ। अते जेकर सानू अणवी सूत्र जां बनतरी सूत्र दिता होया है तो असी इन्हां हाइड्रोकार्बनों के नौ भी लिख सकते हाँ। इस तरह हाइड्रोकार्बनों के यौगिकों का नामकरण किया जाता है। धन्यवाद।